Alright, so hey guys, welcome back to my YouTube channel। तो कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस यार मेरा पीछे देख रहे हो दुकान का सीन, हमारा ये दुकान है और दुकान खोल के बैठा हो। और आज मैं जा रहा हूँ एग्जाम देने के लिए। आज मेरा एग्जाम है ML का। तो गाइस मैं दुकान में किताब लाया था पढ़ने के लिए। गाइस ये है किताब और घंटा भी नहीं पढ़ाई हुआ है। आज सुबह से मतलब नहीं देख रहा था पढ़ाई, जो कुछ करके जाऊँगा परीक्षा देने के लिए। तो गाइस वो मतलब पढ़ाई नहीं हुआ। तो गाइस मैंने 20 में पढ़ाई छोड़ दिया था 3 साल बाद। आज मैं जा रहा हूँ परीक्षा देने के लिए। तो गाइस आप लोग सपोर्ट करो, क्योंकि सपोर्ट मतलब दुआ करो। कुछ भी मतलब पढ़ाई कुछ नहीं किया तो जा रहा हूँ एग्जाम देने के लिए। तो गाइस मैं अभी दुकान बंद करने वाला गाइस। और एक बात आप लोगों को बोलना मैं भूल ही गया था, मतलब जब से मैं यूट्यूब चैनल खोला था उस टाइम में मैं मतलब ये सब बातें बोला ही नहीं था। तो गाइस यार कुछ लोग मेरा वीडियो यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं कुछ ज्ञान लेने के लिए, मतलब कंटेंट क्या कंटेंट है बंदे के पास। तो गाइस यार मेरा तो कोई कंटेंट नहीं है, मतलब मेरा जो वीडियो होता है वो टॉपिक वीडियो होता है। तो गाइस यार मेरा मन चाहता है तो मैं बना लेता हूँ और मेरा मन नहीं चाहता तो मैं नहीं बनाता हूँ। तो गाइस यार किसी को यार वीडियो से ज्ञान चाहिए तो मेरा वीडियो मत देखो यार। और मेरा वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो गाइस यार मत देखो। जिंदगी में जो चीज़ अच्छा नहीं लगता वो दूर फेंको, हमारा आसपास भी नहीं रहना होना चाहिए। तो गाइस यार वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो अनसब्सक्राइब करो, और अच्छा लगता है तो हर लोगों को तो मतलब एक ही टाइप तो नहीं होता है जो हर इंसान को हर एक चीज़ पसंद होगा। तो किसी को पसंद होता है किसी को नहीं होता है। तो गाइस वो तो मेरा भी होता है, किसी को अच्छा लगता है किसी को अच्छा नहीं लगता है। तो गाइस आप लोगों को मुझे अच्छा नहीं लगता है तो अनसब्सक्राइब करो, कोई बात नहीं है। और कुछ मतलब मुझे बहुत ही बुरा लगता है, मतलब मेरे पास कोई कंटेंट नहीं है, मैं टॉपिकलेस वीडियो बनाता हूँ। तो गाइस यार ऐसे में बनाते एक दिन तो कामयाब हो जाऊंगा यार टॉपिक वाला वीडियो लेने के लिए, कंटेंट वाली वीडियो लेने के लिए। उस टाइम मतलब आप लोगों के बगैर तो मैं नहीं कर पाऊंगा ये सब। मतलब उस टाइम आप लोग सब्सक्राइब करो या वीडियो देखो, जो भी करो आप लोगों का मर्जी। यार मैं फाइनली दुकान बंद करके घर की तरफ जा रहा हूँ। ये रहा मेरा घर का रास्ता, वो रहा मेरा पीछे, वो दिख रहा है तुम्हें, वो है मेरा दुकान। तो गाइस यार फाइनली मैं अभी घर जाऊंगा और उसके बाद नहाने के बाद सीधा रेडी होकर मिलते हैं। तो फाइनली गाइस मैं रेडी हो चुका, तो अभी सीधा बैग सैक लेके सीधा निकलते हैं स्कूल की तरफ। तो डायरेक्ट मिलते हैं स्कूल के, मतलब टोटो के उठने के बाद सीधा डायरेक्ट स्कूल जाके। तो गाइस देखते रहो वीडियो। तो मैं अभी एक बैग लेके जाने वाला हूँ। बैग में कोई चीज़ नहीं है, मतलब एक बुक है तो वही लेके जा रहा हूँ। तो बैग के बगैर स्कूल जाना मुझे खाली सा लगता है। तो गाइस फाइनली इतनी धूप में मैं निकल रहा हूँ स्कूल की तरफ। तो बिना पढ़ाई के मैं जा रहा हूँ आज परीक्षा देने के लिए। देखते हैं कैसा होता है। मुझे मतलब दुख भी हो रहा है, बात कैसा होगा यार परीक्षा। तो मैं अभी फ़िलहाल घर से निकल रहा हूँ और हो रहा रास्ता उस साइड से गाड़ी आएंगे और हम जाएंगे सीधा स्कूल। तो इंतज़ार करेंगे वहाँ पे जाके। गाइस यार देखो कितना धूप चेहरे पे पड़ी है यार। यार फाइनली हमको टोटो मिल गए है, स्कूल के लिए निकल चुका हूँ। तो देखते रहो। तो गाइस यार फाइनली गेट के अंदर आ चुके हैं। तो ये है हमारा स्कूल का नज़ारा, कुछ इस तरीके का है, देख लो अच्छी तरीके से। तो ये है हमारा टॉप स्टूडेंट, मतलब हमारा क्लास का टॉपर है। तो इनके बगैर तो हम तो एग्जाम दे नहीं पाएंगे, तो इनके लिए होना चाहिए। तो गाइस यार मुझे लेने के लिए स्कूल के अंदर से मतलब गेट की तरफ गया था मुझे लेने के लिए भाई। और आज मैं एग्जाम देने के लिए आया हूँ क्योंकि एग्जाम फीस ही नहीं मैंने भरी। अबे साले, तो पता नहीं यार एग्जाम देने के लिए देंगे तो अच्छी बात होगा, नहीं देंगे तो खुशी की बात होगा। गाइस यार मैं खुश पढ़ाई के मतलब नहीं आ चुका हूँ। और भी देखो बोझी के हाई कर रही एग्जाम दे बोलो। अबे साले का नज़ारा कुछ इस तरीके का है हमारा पीछे। वो वहाँ पे हम लोग जा रहे हैं एग्जाम की, मतलब वहाँ पे देंगे हम लोग एग्जाम। और वो है गाइस हमारा परीक्षा हॉल, देख सकते हो। और हम लोग बैठेंगे लास्ट में। और ये चुतिया लोग पहले आके बैठ चुका है। और क्या तैयारी कैसे करके आई हो तुम लोग? एग्जाम देने से कैसे लग रहा है, फिर कैसे हो रहा है? हाँ बताओ। फाइनली हमको एग्जाम देना हो गया है। 1 घंटे में क्या क्या लिखा भाई वो तो हमें पता ही नहीं है। और गाइस मेरा जो आज एग्जाम था मतलब वो बहुत ही बुरा तरीके से परीक्षा हमने आज दे दिया।
बहुत ही बुरा तरीके से हमने परीक्षा दे दिया। तो अभी फिलहाल मैं बाहर जा रहा हूँ। तो गाइस सर आज नेक्स्ट डे, तो सब लोगों को गुड मॉर्निंग, कैसे हो? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस सर मैं उस दिन एग्जाम दे के स्कूल के बाहर की तरफ आने के बाद जितनी भी वीडियो बनाई है वो डिलीट हो गया अल्टीमेटली फ़ोन से। तो गाइस मैं अभी दुकान में हूँ और मुझे उस दिन मैं गया था फ्लिपकार्ट की ये माइक लेने के लिए। तो अभी इसको फटाफट से हेलमेट में माउंट करेंगे और उसके बाद सीधा मोटो ब्लॉगिंग में। तो गाइस सर अभी मैं इसको अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो आप लोग देखते रहो। इसमें सही चीज़ निकल जाए। वो भाई पहले ही बुआ का स्पीकर माइक ये भी दिखा रहा है भाई। मैंने आज तक बड़े बड़े यूट्यूबर को ऐसे माइक यूज़ करते देखा और फाइनली मैंने भी ले ली। तो गाइस यार अभी इसको अंदर ये लगाएंगे। तो देखो अभी कैसे लगाते हैं, कैसे फिट करते हैं, देखो बस। गाइस यार फाइनली देख सकते हो ये हमारा हेलमेट सब कुछ रेडी हो चुका है। तो अभी इसके अंदर ये लगा दिया है इसमें, और इसमें है माइक, वो शायद दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। बनी ही दिख रहा है। तो इसमें है माइक, इसमें है और भी वायर, और ये है मेरा टाइप से जैक। तो इसके बगैर मैं इस फ़ोन में नहीं लगा सकता। तो ये भी मुझे पड़ा था 100 रुपये के आसपास। तो गाइस फाइनली रेडी हो चुका है, ये देख सकते हो। तो अभी मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग में। तो गाइस यार मैं दुकान बंद करके घर आया था, और घर आने के बाद मैं ये सोचा कि घूमने जाऊंगा, थोड़ा काम के लिए घूमूं। तो गाइस यार मैं मेरा घर में एक चीज़ खराब पड़ा था, तो वो सही करने के लिए जाऊंगा और ऑडियो टेस्ट भी करूंगा। तो कैसा आता है ऑडियो टेस्ट वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। पहले मैं दिखा लेता हूँ। तो गाइस यार ये मोटर जो दिख रही हो, तो इंजन बहुत दिनों से ख़राब हो रखा है। तो इसको सही करने के लिए जाऊँगा। इसका ठीक करने के लिए मैं दुकान में देखा आऊँगा और ऑडियो टेस्ट भी करूँगा। तो चलो चलते हैं मोटर ब्लॉगिंग में। तो गाइस इधर मैंने यहाँ पे मोटर जो वो ठीक करने के लिए दे दिया है। वो भाई घर पे ही है गाड़ी, तो मैंने ठीक करने के लिए दे दिया है। तो अभी उसको छोड़ के जाऊँगा घर। तो गाइस मैं इससे पहले मैं वीडियो बनाते बनाते आ रहा था, तो मुझे एक चीज़ भूल गया था मैं। तो वो चीज़ जो है मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो चीज़ जो था, तो बुआ में एक स्पीकर में एक चीज़ आती है। तो जब आप कैमरे पे यूज़ करोगे स्पीकर, तो कैमरा के लिए ऊपर एक बटन दिया है, तो वो प्रेस करना पड़ेगा। तो और स्मार्टफोन के लिए तो वो प्रेस करना पड़ेगा, दोनों तरफ दिया हुआ है। तो मैंने कुछ भी नहीं किया था, डायरेक्ट ऑफ था, तो वो काम नहीं दिया वॉइस। मैं जितनी भी बातें करी मतलब वो वॉइस फ़ोन में रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। तो गाइस यार मैं अभी फ़िलहाल घर जा रहा हूँ। मेरा दोस्त को थोड़ी देर पहले जाके छोड़ के मैं अकेला जाऊँगा। थोड़ा स्पीड भगाना पड़ेगा, क्योंकि मैं आते टाइम जितना भी बात की तो वो बात नहीं रिकॉर्ड हो पाया। तो उनके लिए दिल से सॉरी। तो अभी गाइस आप लोगों को यहाँ से ही देखना पड़ेगा। मैं अभी यहाँ से कर रहा हूँ। मुझे यहाँ आके पता चला कि भाई मैंने तो ऑन ही नहीं किया वो चीज़। तो गाइस यार देखो वॉइस क्वालिटी कैसे आ रही है। और थोड़ी देर बाद थोड़ा बहुत स्पीड जाऊँगा। तो पीछे से ऐसे क्यों किया? तेरे पापा देख के गाली देगा क्या? गाली तो नहीं देने वाला। तो इनको अभी इधर छोड़ के जाएंगे, तो कॉल कर दियो। हाँ, तो अभी गाइस मैं थोड़ा स्पीड भगाऊंगा, और गाइस देखते हैं क्या वॉइस रिकॉर्डिंग में क्या इश्यू होती है। तो गाइस यार जैसे भी आएगा मैं ऐसे आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह का आती है। तो अभी तो फिलहाल शाम हो गया है, तो थोड़ा बहुत वीडियो क्वालिटी तो भाई आप लोगों को देखने का तो थोड़ा बहुत दिक्कत आएगा, क्योंकि अभी शाम हो गया है और मैं अभी शाम में वीडियो बना रहा हूँ। सारे दिन भाई बारिश होता रहता है हमारा यहाँ पे। तो भाई थोड़ा बहुत भगाते हैं और उसके बाद देखते हैं
वॉइस क्वालिटी कैसी आती है वो भाई देखो सामने। तो गाँव की गली में जब आप बाइक को भगाओगे आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत देगी। तो गाइस मैं इस साइड से जाऊंगा अभी। तो कलातली बाज़ार में थोड़ा सा काम है, काम मतलब एक चारा का बोरी लेना पड़ेगा और उसके बाद सीधा डायरेक्ट घर आऊँगा। तो गाइस देखते रहो वीडियो। अभी फ़िलहाल टूटा फूटा रास्ता ये जो दिखाई दे रहा है पूरा डायरेक्ट का सा रास्ता है भाई। तो अभी इस साइड से भगाते हैं और सीधा डायरेक्ट निकलते हैं बाज़ार में जाके। ये देखो गाइस गांव का रास्ता कुछ इस तरीके का नज़ारा भाई। अभी इधर से लेने वाला हो तो भी आप लोग देख पाओगे। तो इस दुकान से लेने वाला हूँ मैं एक बोरी चापर, तो चारा लेने वाला हूँ गाय के लिए। देख सकते हो दुकान का नज़ारा। अभी इधर से ऐसे बाहर करना पड़ेगा, छोड़ दे ऐसे ही है क्या नहीं। तो गाइस फाइनली जो मेरा चारा का बोरी था वो मैंने ले लिया है। तो अभी सीधा घर जाऊंगा। तो गाइस यार देख सकते हो बारिश का मतलब देखो ऊपर देखो बादल काला काला हो गया है। सीधा भागा के देखता हूँ कैसा होता है। ओ भाई तो गाइस यार देख सकते हो अभी शायद मेरा गाड़ी का स्पीड जो है 50-60 के ऊपर फुट चुका है। तो अभी डायरेक्ट मैं बात कर रहा हूँ। तो गाइस यार वॉइस क्वालिटी तो आप लोगों को पहले बता दिया, आज है बुआ का माइक टेस्ट। तो मैं बहुत स्पीड आके बात किया हूँ तो वो भी आप लोगों ने देखा। तो वॉइस क्वालिटी कैसा आया, तो अच्छा आया तो लाइक कमेंट करो और अच्छा नहीं है तो वो भी बोल दो। तो गाइस यार फाइनली मैं अभी घर पहुंचने वाला हूँ। तो गाइस यार यहीं पे मैं वीडियो एंड करता हूँ। तो गाइस वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करो और अच्छा नहीं लगा तो दबा के गाइस अनलाइक कर दो। तो मिलते हैं और एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।